हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज आप सभी को बर्ड्स के बारे में बताएंगे। तो पहला बर्ड्स है पैरट। पैरट मीन्स तोता। नेक्स्ट बर्ड का नेम है रॉबिन। रॉबिन्स मीन्स रॉबिन। नेक्स्ट बर्ड का नाम देखते हैं हम लोग। ये क्या है? ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग। ये भी एक पक्षी होता है। नेक्स्ट बर्ड देखते हैं पिकॉक। पिकॉक मीन्स मोर। नेक्स्ट बर्ड देखते हैं स्पैरो। स्पैरो मीन्स गौरैया। नेक्स्ट बर्ड का नेम देखते हैं हम लोग आउल। आउल मीन्स होता है उल्लू। नेक्स्ट बर्ड का नाम देखते हैं हम लोग क्रो। क्रो मीन्स होता है कौवा। नेक्स्ट बर्ड का नाम है ईगल। ईगल मीन्स होता है बाज। इसको गरुड़ भी कहते हैं। नेक्स्ट बर्ड का नाम है पीजन। पीजन मीन्स होता है कबूतर। नेक्स्ट वर्ड है hen. Hen means मुर्गी। थैंक यू।